नमस्ते। ओल्ड इज गोल्ड में आपका मैं स्वागत करता हूँ। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा। स्वास्थ्य है तो सब कुछ है, और स्वास्थ्य ही नहीं है तो क्या है दुनिया में? कुछ भी नहीं है। पेट में 2 रोटी सभी खाते हैं, वो चाहे अरबपति हो, वो चाहे गरीबपति हो, लेकिन वो 2 रोटी गरीब आदमी जब खाता है तो उसको वास्तविक भूख लगती है और उसे मालूम होता है कि खाने का टेस्ट क्या है। और वो ही 2 रोटी कोई पैसे वाला आदमी खाता है तो खाता जरूर है, लेकिन वास्तव में उसका क्या स्वाद होना चाहिए उसे मालूम ही नहीं। पेट भर लिया, खा लिया, बस लंच का टाइम खा लिया। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अपन बिना रुचि के खाना खाएं या और करें तो वो बेकार है। जब इच्छा हो, तब भूख लगे तब खाना खाए, जब आपको लैट्रिन की इच्छा हो तब लैट्रिन जाए। अगर इस तरह अपना जीवन शैली बनाएंगे तो लाभ में रहेंगे। और अनिच्छा के साथ में ठूस ठूस के खाएंगे, तकलीफ पाएंगे। आज मैं आपको जो वीडियो दे रहा हूं, वो वीडियो देखो, एक बात बताते हैं हम कि हम आपका 2 मिनट का टाइम लेंगे। 2 मिनट का टाइम ये लेंगे, एक छोटी सी एक बात बताएंगे कि एक राजा के 4 खास मंत्री थे। तो दूसरा जो राजा था उसने उनके ऊपर आक्रमण कर दिया। तो पहले मंत्री ने कहा कि राजा जी तैयारी करो, आ रहा है अपने को मारने के लिए। अरे हो जाएगा यार, कौन सी जल्दी है, ऐसे वैसे तो आते रहते हैं। फिर 2 दिन बाद दूसरे मंत्री ने कहा कि राजा जी तैयारी करो, काफी नजदीक आ गए। पागल है तो अपनी सेना के सामने, अपनी बहादुरी के सामने कहाँ टिकना। तीसरे को भी ये जवाब दिया। चौथे दिन कहा एक मंत्री ने कि राजा जी कहाँ, कि तैयारी तो करी नहीं, कहाँ, और वो गेट पर ही आ गए। कि अब क्या उपाय करे? कि अब उपाय ये है कि पिछले गेट से भाग लो यहाँ से, जान बचा के। अब कुछ भी नहीं हो सकता। यानी कि अपने को हर चीज की थोड़ी पहले तैयारी रखनी है, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे कोई सी भी हो। पहले तैयारी रखनी है, पहली सोच रखनी है, और कर लेंगे या उस वक्त देखेंगे तो ये अपने दिमाग से निकाल दो। तो मैं आज आपको जो वीडियो दे रहा हूं, मैं आपका 2 मिनट लिया वीडियो दे रहा हूं, तो ये इसी वीडियो से संबंधित मैंने आपको छोटा सा किस्सा बताया है। तो 2-3 दफे कोरोना आ गया और भगवान न करे वो कभी आए ही नहीं। और बीच बीच में फिर भी खबरें आती है कि लॉकडाउन लगेगा और वो होगा। कोई डॉक्टर डराते हैं, कोई मंत्री डराते हैं। अब क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो भगवान जाने या बाबा हनुमान जी जाने। लेकिन जब होगा अपने को अपनी बंदूक पहले से ही तैयार रखनी है। वो नहीं आएगा तो उसका कोई छोटा भाई आएगा। अरे दुश्मन छोटा हो बड़ा हो, दुश्मन तो दुश्मन है, तो उसको मारने के लिए अपने को अपनी तैयारी रखनी है। ये आलस नहीं करना कि फिर देखेंगे, फिर में फिर होगी। तो इस तरह के घातक बीमारी और इस तरह के इन्फ्लुएंजा के लक्षण, ये होम्योपैथिक में एक दवा के अंदर सबसे अधिक है और बहुत सक्सेसफुल दवा है। तो उसको आप
200 पोटेंसी में अपने घर पे मंगा के रखें और 30 पोटेंसी मंगा के रखें। बस आप यूं मान के चलो एक तरफ है तो मामूली जुकाम भी होता तो भी वो काम करेगी, बहुत जबरदस्त काम करेगी, एलर्जी में काम करेगी, खांसी में काम करेगी। और इस तरह कोई वायरस जन्य अगर कोई तकलीफ आती है, बीमारी आती है, उसके अंदर तो काम में लेना ही लेना है। दवा का नाम बता ही देता हूं मैं, हम और होम्योपैथी की तरह नहीं है कि लास्ट में जाके बताएं। दवा का नाम है एनस बारबरिया, 200 पोटेंसी, 30 पोटेंसी, 1000 पोटेंसी सब मिलती है। टेबलेट भी इसकी मिलती है और मैं इसका आपको पिक्चर दिखाता हूं सबसे पहले ताकि आप नोट कर सको। ये जो है सेंट गोर्गिस नाम की जो फार्मेसी है वो बनाती है और भाईजान बनाता। दो फार्मेसियों के नाम ले लिए, किसी का भी मंगा लो आप। अनस बरबरिया, नाम तो उल्टे पुल्टे ही होते हैं। ये दवा है, इसकी टेबलेट भी आती है, टेबलेट भी काम में ले सकते हैं। बाकी ये दवा, अब मैं इसके लक्षण आपको बताऊंगा। अगर आज का वीडियो आपने नहीं सुना मेरा, बहुत पछताना पड़ेगा, बहुत पछताना पड़ेगा। सुनिए इस दवा के मन के लक्षण। मुझे इस बात की चिंता नहीं है कि एक वीडियो कितना मिनट का बनाना है, क्या करना है, वो तो वीडियो वाला ही जाने कि हमें कितना बोलना है। अनास बारबेरिया, पूरा नाम लिख लो आप, अनास बारबेरिया, 200 पोटेंसी। ये डायबिटीज के रोगियों की सहायता करती है। डायबिटीज के रोगी बिना कोई वायरस आए भी ले सकते हैं और घर लौटने का डर अनुभव करता है। इसका जो रोगी है कहीं चला जाए तो घर कैसे पहुंचेंगे उसका डर अनुभव करता है, यानी कि एंजाइटी होती है। एक व्यक्ति वेरिकाज नसों वाले पैरों में बिजली के से झटके अनुभूति करता है। मरीजों में गुर्दा क्षेत्र और कलाई पर अनुभव होता है। ये अक्सर खुद मजबूर करते हैं। बहती नाक से जूझ रहे हो, ये बहती नाक को भी ठीक करता है, यानी कि एलर्जी को रोकता है। और इसके अलावा जो छुपी हुई चिंता उसको ये खत्म करती है और जिसके कारण अगर शरीर में बेचैनी और भय हो गया है, यानी कि एकोनाइट के लक्षण भी इसके अंदर है। ये अधीर व्यक्तियों के लिए उपयुक्त है। अधीर जैसे कोई रोगी है या कोई भी आदमी है, कोई चीज लेने जाता है, उसको कोई काम नहीं है, दो ग्राहक खड़े हैं तो देख कोई तो सोचता भी ठीक है इसके बाद अपना नंबर ले लेगा दुकानदार, लेकिन इसका रोगी कहेगा पहले मेरे को दो। वो अधीर होता है। ऐसे अधीर व्यक्तियों के लिए ये लाभदायक है। एनास बारबेरिया कुछ मामलों में कई उम्मीदों को जन्म देती है। रोगी अपनी तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता है। गंदगी और भय मन के अंदर रहता है। हाथ धोने की बार बार इच्छा करना, ये एक मानसिक रोग है। मैं कभी झूठ नहीं बोलूंगा। हमारे यहाँ एक सिंधी भाई थे, ये बताना जरूरी है। तो वो एक बार मेरे पास आए। ये बात कोई 20-30 साल पुरानी बात है।
कि भाई साहब मेरी घरवाली का इलाज करो। मैंने कहा भाई क्या हो गया? उसको मुड्डे पे बिठाया। उस वक्त तो मुड्डे ही थे, कुर्सियां नहीं थी। कुछ दिन में मेरी घरवाली, जैसे कोई भी घर में आदमी मिलने के लिए आया तो उसके जाते ही वो हाथ धोएगी। मैंने कहा तो क्या हो गया? तो मान लो दिन में 5 आदमी आए तो 5 बार ही धोएगी। कोई से बात करेगी तो हाथ धोएगी। तो तकरीबन दिन भर में वो 30-40 बार हाथ धोती है। मानती नहीं है तो उसके हाथों की है जो चमड़ी उतर गई। तो इसका भी कोई इलाज है क्या? इसका इलाज इस दवाई में है। ऐसे लक्षण बहुत कम रोगियों में होते हैं और ऐसे लक्षण वाले रोगियों की दवा हर चिकित्सा पद्धति में नहीं, आयुर्वेद में नहीं, एलोपैथिक में नहीं, एकमात्र महात्मा हैनीमैन का ये प्रसाद है। हमने दिया, ठीक हो गई, याद होना है, भूल गई वो। हाँ? तो इसके रोगी का ये एक खास लक्षण है। और इसके अलावा जिद्दी व्यक्तियों के अंदर लाभदायक है। सिर के लक्षण में सिर में भारीपन, सिर दर्द होता है और ललाट पर सिर दर्द होता है, उसमें ये काम करती है। और रोगी के नाक जो बहता है वो ठीक हो जाता है। ये उपाय चोट लगने और दर्द के सिर दर्द में उपयुक्त है। कोई चोट लगने के बाद सिर में दर्द हो या और हो तो उसके लिए भी ये लाभ करती है। बुजुर्ग आदमियों में चक्कर आने के दौरान इंद्रियों का धुंधलापन और कभी कभी आंख का खराब हो जाना भी अनुभव होता है, तो उसमें भी ये लाभ करती है। चक्कर आने की स्थिति में भी दाहिनी ओर गिर जाएगा, इस तरह का लक्षण में ये लाभ करती है। आंखों के लिए बहुत प्यारी दवा है। एनास बारबेरी को आंखों के लिए निर्देशित किया जाता है। जो ये सूजन आती है, ये नेत्र इनमें, और आंखों में खुजली का अनुभव होना, साथ ही नाक बहना और आंख बहना की समस्या होती है, उसमें ये लाभ करती है। ये डायबिटीज, रेटिनोपैथी से जुड़ी आई की प्रॉब्लम यानी कि रेटिनल हेमरेज के इलाज के लिए बहुत ही प्रभावकारी है। कंजिस्टान लाल हो सकता है, पीले रंग का हो सकता है, उसमें ये लाभ करती है। कान के लक्षण, जिस तरह मैं आपको बताता हूं एक एक लक्षण, कोई नहीं बताएगा। आनस बारबेरी को फ्लू जैसी स्थिति के लिए सुई चुभने जैसा दर्द, अक्सर नाक बहती है, कंजाविक्ता पीला हो जाता है। जब कोई वायरल आता है, इन्फ्लुएंजा या फ्लू आता है, तो ये आंखें लाल होना, आंसू आना, नाक से पानी गिरना। रोगी को सूखी दर्दनाक खांसी आती है, गीली खांसी में कभी बदल जाती है। खांसी की नली में खुजली हो सकती है। नाक के लक्षण में भी नाक से असामान्य संकेत दिया है, जिसमें नाक का साइनस का दर्द, नाक में दबाव, सिर दर्द, रोगी को नाक बहने, आंखों में खुजली यानी कि म्यूकोफ्यूरुलेंट स्राव के साथ नाक बंद हो सकते हैं, तो उनमें यह लाभ करती है। एनास बारबेरी मुंह में सूजन, पूरी जीभ स्वाद और बिना पचे भोजन की उल्टी कोई को होती है, ये दवा लाभ करती है। इसके अलावा ये जीभ में स्वाद की अनुभूति नहीं होती, तो उसमें भी ये आराम करती है। चेहरे के लक्षण,
चेहरे के लक्षण में एनास बारबेरी मुहासे के लिए और खुजली के लिए और चेहरे के ऊपरी हिस्से के लिए बढ़िया है। रोगी को चेहरे के दाहिनी ओर कुछ होता है, ऐसा एहसास होता है, ऐसा मालूम होता है कि कीड़ा चेहरे पर चल रहा है, इस तरह की अनुभूति होती है दाहिनी ओर, उसमें ये आराम देती है। गले के लक्षण में भी गले में खराश, निगलने के दौरान दर्द होना, छाती में सूखी खांसी, छींक, मामूली खराश, फ्लू और सर्दी के वजह से नाक से पानी बहता है तो राहत दिलाती है। इसके अतिरिक्त ये गले में खराश के टॉन्सिल पर सूजन के लिए भी उपयोगी है। इन्फ्लुएंजा में जहां रोगी को बात करने में अरुचि होती है वहां ये लाभ करती है। छाती के लक्षण जब सूखी और कष्टदायक खांसी हो, खांसी के लिए बेहतरीन औषधि है। ये नहीं कि आप इसको कोई रोग आएगा और उसके लिए रखनी है, नहीं, आपको वैसे ही रूटीन में ही खांसी आती है और आती है, जुकाम होता है, आप इसको काम में लें और इतने जल्दी रिजल्ट आएंगे जिसकी हद नहीं। छाती के लक्षण, ये जो चेस्ट है, सूखी और कष्टदायक खांसी हो, आपको कोई उससे मतलब नहीं, जो लक्षण मैं बोलता हूं वो हो, आप दवा दीजिए। सूखी और कष्टदायक खांसी हो, खांसी के लिए बेहतरीन औषधि है। खांसी में ये बहुत बढ़िया दवाई है। एक इससे भी बहुत बढ़िया दवाई है, वो भी हम आपको बताएंगे। ये दवा तब उपयोगी होती है जब म्यूकस बलगम थोड़ा थोड़ा अगर निकलता है और खांसी है तो बहुत ज्यादा उपयोगी है। पेट में एनास बारबेरी पाचन कमजोरी को ठीक करता है। पेट में ऐंठन होती है, गैस्ट्रिक विकार होते हैं, उनको ये ठीक करती है। गर्म भोजन करने और बिस्तर की गर्मी में लक्षण इसके बढ़ते हैं। स्वाद की अनुभूति खत्म हो जाती है। ये भी एक बड़ी तकलीफदेह बीमारी है। मेरा एक भतीजा है, उसको कोई चीज का 2-4 महीने से टेस्ट नहीं आता, मीठा का भी पता नहीं चलता है, खारे का भी पता नहीं चलता है। तो ऐसे रोगी और जगह भी बहुत होंगे, कईयों के हजारों की तादाद में होंगे। वो इस दवा को ले, हनुमान जी चाहेंगे 1 हफ्ते में ठीक हो जाएगा, मुंह का टेस्ट आ जाएगा। स्वाद की अनुभूति समाप्त हो जाती है। स्वाद, टेस्ट, जिनका टेस्ट मारा जाता है, मीठा का मीठा मारा गया, खट्टे का खट्टा मारा गया, इस तरह की प्रॉब्लम वालों के लिए ये रामबाण दवा है। अनास बारबेरी के अपेंडिक्स क्षेत्र में दर्द होता है तो भी उसमें आराम देता है। ये लगातार कब्ज के लिए उपयोगी है। बवासीर के अंदर भी ये काम करती है। पेट का भारीपन खत्म करती है। गुदा में खुजली होती है, ठीक करती है। बिस्तर की गर्मी में कोई तकलीफ होती है, ठीक करती है। बवासीर हो या न हो, गुदा में फिर भी तकलीफ है तो ठीक करती है। पुरुष के लक्षण, पुरुषों के लक्षण, अनास बारबेरिया का पुरुष जनना अंग पर पड़ता है। इसका असर पुरुष का लिंग, जनना अंग का मतलब लिंग हो गया, उस पे भी इसका असर है। जनना अंग कमजोर हो जाते हैं, लिंग में कमजोरी आ जाती है, शक्ति में कमी होती है, लगातार फ्लू, सर्दी, जुकाम, नाक बहती है, बुखार और साइनस, इस तरह के तकलीफों की वजह से ये नीचे का अंग है जो क्या बताएं, आप तो जानते हैं, ढीला हो जाता है, उसमें भी ये लाभ करती है और ताकत उसको देती है। बहन बेटियों में उनके भी जो योनि के अंदर खुजली होती है उसको ठीक करती है।
पीला परदर अगर होता है उसमें भी ये लाभ देती है। ये बार बार होने वाले फ्लू और सर्दी कारण होने वाले कमजोर गर्भाशय को, जिसमें सूखी खांसी और पेट में नीचे मांसपेशियों में संकुचन बदलाव होता है, ये गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महिलाओं में डायबिटीज का होना, उनमें ये लाभ करती है। अब देखो, आप वीडियो पूरा सुनोगे। हाँ, ये बात है। पेशाब संबंधी लक्षणों में एनास बारबेरी तब उपयोगी होती है जब पेशाब के अंदर कोई तकलीफ हो। एनास बारबेरी का उपयोग होता है बार बार खांसी और जुकाम के कारण, दबाव पड़ने के कारण पेशाब असंयमित हो जाता है। जैसे बार बार जुकाम, खांसी, कई लोगों को खांसते खांसते ही बहन बेटियों को योनि में पेशाब आ जाता है, आदमियों को भी आ जाता है, कईयों के मलद्वार में क्या बताएं आपको। कुल मिलाकर के इस तरह की स्थिति के अंदर ये यूं मान के चलो कि एलर्जी, खांसी, जुकाम बार बार होना करना, इनकी तो रामबाण दवा है। और जो आपको बेनिफिट ये दे रही है, ये एक अलग से है। एनास बारबेरी फ्लू संक्रमण की वजह से जोड़ों में दर्द हो गया हो, उसको ठीक करती है। ये बुखार, खांसी, जुकाम, बहती नाक, शरीर के दर्द को ठीक करती है। पैरों के दर्द को भी ये ठीक करती है जब दर्द रात में बढ़ता है तो। एनास बारबेरिया वायरल बुखार को भी ठीक करती है और बिस्तर की गर्मी में अगर रोग लक्षण बढ़ते हैं तो ठीक करती है। ये लक्षण मर्कसोल के अंदर भी है कि बिस्तर की गर्मी में जाते ही रोग लक्षण बढ़ते हैं। ऐसी स्थिति में मर्कसोल साथ में भी दिया जा सकता है। एनास बारबेरिया का उपयोग त्वचा संबंधी उपचार में भी किया जाता है, यानी कि चर्म रोगों में। एंटीबायोटिक के उपयोग से जो खराबी आ गई है उसको ये ठीक करती है। और क्रोनिक स्ट्रेप्टोकोकल एक्जिमा, उसमें भी ये लाभ करती है। कलाई के अंदर छोटे छोटे दाने होते हैं, उसको भी लाभ करती है। ये गुदा की खुजली और खुजली वाले उबारों पर भी उपचार करती है। कई लोगों को गुदा में खुजली होती है जबकि कीड़े नहीं होते, ऐसे लोगों को भी ये लाभ करती है। और बुखार के अंदर स्वाइन फ्लू बुखार के, क्योंकि ये बुखार ठंड लगना और शरीर में कमजोरी होने के लक्षणों को आता है, उसमें ये लाभ करता है। ये स्वाइन फ्लू को तो उसके लिए तो है ही है, और भगवान न करे कभी कोई ऐसी स्थिति जो वायरस जन्य रोग अगर फैल रहा है तो पूरे परिवार को दिन में एक एक खुराक 200 पोटेंसी की उस वक्त लेनी चाहिए, अन्यथा जब तकलीफ हो तो लो। ये फ्लू के मामले में बचाव करने वाली अच्छी दवा है। जब बुखार ज्यादा हो तो इसको देने से कम होता है। साइनस में भी आराम देती है जब सिर में दर्द होता है। नींद के लक्षणों में अनिद्रा या अनिद्रा अद्भुत उपाय है। रात के दौरान बेचैनी के साथ नींद आती है, ऐसे रोगियों को ये लाभ पहुंचाती है। और हाँ, आनस से बारबेरिया की हालत गर्म पानी, बिस्तर की गर्मी से और रात के अंदर बढ़ती है। इसके रोगी की तकलीफें, गर्म भोजन करने से बिस्तर की गर्मी में लक्षण ज्यादा बढ़ जाते हैं। तूफान और ठंडी हवा से पहले जोड़ों में दर्द होना, उसमें लाभ करती है। और फ्लू के मामले में आनस बारबेरिया आर्सेनिक एल्ब और एलियम सेपा के बराबर की ये दवा है।
इसके अलावा अनस बारबेरिया वेरिकोज नसों में भी लाभ करती है, पल्सेटिला भी लाभ करती है, कार्बो वेजिटेबलिस भी लाभ करता है। दवा की खुराक और क्षमता व्यक्तिगत की प्रगति पर निर्भर करती है कि कितनी तकलीफ है, इसको 30 पोटेंसी कितनी बार देनी है या 200 पोटेंसी देनी है, ये चिकित्सक निर्णय लेगा। जहां तक वो 30 पोटेंसी सबसे बढ़िया है। कब्जे और प्रदर के अंदर भी ये लाभ करती है। अनास बारबेरिया 200 पोटेंसी उच्च शक्ति मानी जाती है। ये चर्म रोगों में एक्जिमा और सामान्य खुजली और इन्फ्लुएंजा में उपयोगी है। हाई पोटेंसी को बार बार दोहराना ठीक नहीं, हर 7 दिन या 15 दिन के अंतर में देना चाहिए अगर 1000 का काम में लो तो। ये दवा 1000 पोटेंसी में बहुत ही पावरफुल बन जाती है, इसलिए सोच समझ के लेना चाहिए, सावधानी के साथ लेना चाहिए। बार बार होने वाले गले के दर्द के साथ जुनूनी विकार में भी ये उपयोगी है, गले के दर्द के लिए। इसके मान लो 1000 पोटेंसी दे दिया आपने, उसको बार बार दोहराना नहीं चाहिए। कहीं दवाइयों को कार्बो वेजिटेबलिस 1000 को दिन में 5 बार भी दोहराया जा सकता है, कई दवाइयों को दोहराया जा सकता है, लेकिन इसको नहीं। ये दवा बेलिस्पेरिनस का मदर टिंचर की तरह ऐसी बीमारियां, इसका मूल टिंचर भी आता है, लेकिन अपने डॉक्टर की राय से लें। इन्फ्लुएंजा और रानाइटिस के उपचार के लिए भी ये काम आती है। 3x और 6x डाइल्यूशन आता है, ये निचली शक्ति है, और टेबलेट भी आती है, उनको काम में लेना चाहिए। चमड़ी की खुजली में और वेरिकोज नसों की खराबी में टेबलेट बहुत बढ़िया काम करती है। 3 महीने तक दिन में 3 बार 2 से 3 बूंद या टेबलेट लें, 3x और 6x। अब मैं बताता हूं कि कितने रोगों पे ये काम करती है। सामान्य जुखाम, खांसी, इन्फ्लुएंजा, सिर दर्द, बहता नाक, नाक बंद, चेहरे में दर्द या नसों में दर्द, गला खराब होना, अल्प रक्तचाप लो बीपी, उच्च रक्तचाप हाई बीपी वाले को भी, और जिसको उल्टी होती है, कब्ज रहती है, गुदा की खुजली और बवासीर, पैरों में छाले, वेरिकाज वेंस, इतने रोगों को ये ठीक करती है। इसके अलावा इसके दुष्प्रभाव, कोई भी साइड इफेक्ट अभी तक नहीं मिला, लेकिन जिसको गंभीर सूजन है और तेज सिर में दर्द है, तो वो अपने डॉक्टर की राय से लेवे। विशेष करके ये लीवर को भी ठीक करती है। डॉक्टर विकास शर्मा कहते हैं
कि ये दवा इन्फ्लुएंजा के इलाज में काम आती है। इसकी प्रभावशीलता के कारण यूरोप और अमेरिका में एक मुख्य दवा के रूप से काम में ली जाती है। कुल मिला के मैंने आपको ये जानकारी है, तो ये कोई आपको अलग से किताब में और में इनमें नहीं मिलेगी। और मैंने ये जानकारी है गूगल से ही ली है, लेकिन कई बार में लिए, जैसे आज थोड़ी ली, कल थोड़ी ली, कल और कहीं से ली, कल और कहीं से ली, इस तरह से। इसके अलावा इसमें मैंने, मेरे मित्र हैं न्यूयॉर्क के अंदर, होम्योपैथी के डॉक्टर हैं और वो मेरे मित्र हैं, और उन्होंने भी इसकी जानकारी दी है। और उनकी पत्नी मेरी बहन के बराबर है, उन्होंने भी सिफारिश की है कि ये बहुत अच्छी दवा है, हम लोग रात दिन इसको काम में लेते हैं। तो इससे बड़ा और क्या सबूत होगा कि हमें कोई काम में लेने वाला आदमी कह दे कि हमने लिए, काम में बहुत अच्छी है। वो बात मैं आपको कह रहा हूं, तो हर डॉक्टर आपको नहीं कह सकता ये बात। भट्टाचार्य है न्यूयॉर्क में, कोई टैक्सी में बैठ के जाओ कि हमें डॉक्टर भट्टाचार्य के यहाँ जाना, सीधा उनके यहाँ जाएगा। न्यूयॉर्क कोई छोटा मोटा शहर नहीं है। खैर, जैसा भी है, अपना व्यवहार है, सबसे अच्छा बना के रखो। ये दवा आप मंगा लीजिए, अपने घर पे रखिए। 30 पोटेंसी, 200 पोटेंसी, 1000, देखो कोई शौकीन हो तो रखो, नहीं तो दो पोटेंसी तो ये, और 1-2 डिबिया 60 गोली की आती है टेबलेट की। ये छोटा मोटा जुकाम खांसी होती है, दिन में 3 टेबलेट खा ली, ठीक। अच्छा तो हम चलते हैं, अच्छा तो हम चलते हैं।